प्रारंभिक जांच में सामने भारत आया न्यूज़ है कि चैनल को उससे लाइक, जुड़े हुए सब्सक्राइब, शेयर, जिन कमेंट अभियुक्तों करें, को बेल आइकन दबाना ना भूलें। भारत एसटीएफ न्यूज़ या चैनल यूपी को लाइक, पुलिस की सब्सक्राइब, कार्रवाई शेयर, में कमेंट पकड़ा गया करें, है, बेल आइकन दबाना ना उनके कुछ भूलें। संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं और समाजवादी पार्टी जो अपने कार्य के अनुरूप जिसका जो बदनाम हो चुकी है और पहले से कुख्यात है, इस पूरे मामले में भी उसकी संलिप्तता आएगी। चूंकि एसआईटी, एक राज्य स्तर की एसआईटी इस पूरे मामले की निगरानी कर रही है, जिसमें यूपी पुलिस, एफएसडीए, इनसे जुड़े हुए सभी अधिकारी मौजूद हैं। इनके अवैध रूप से तस्करी के साथ साथ इससे जुड़े हुए अन्य जो महत्वपूर्ण पहलू होंगे, किन किन लोगों के पास ये धन गया है, ये बातें भी सबके सामने आएंगी और इस बारे में पूरी रिपोर्ट आने के बाद ही इसके बारे में कुछ कहा जा सकता है। लेकिन ये जरूर मैं कह सकता हूं कि जो सपा प्रमुख के द्वारा कहा जा रहा है, ये वही स्थिति है कि यही कसूर मैं बार बार करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा।